चले आइए आयुर्वेद की तरफ। बिना किसी साइड इफेक्ट के आपके परिवार को मिलेगी सर्दी खांसी जुकाम से पूरी सुरक्षा। हल्दी कफ सिरप, आयुर्वेदिक कफ सिरप, अल्डूसा तुलसी, आयुर्वेदिक कफ एंड कोल्ड सिरप फॉर रिलीफ फ्रॉम कफ एंड सोर थ्रोट। जी हाँ, जब सताए सर्दी खांसी और हो जाए कफ से परेशान, रमा फार्मा आपके लिए लेकर आए हैं एक संपूर्ण आयुर्वेदिक औषधि। अधिक जानकारी के लिए संपर्क कीजिएगा रमा फार्मा। मोबाइल नंबर लिखिएगा 98 291 82 736 98291 82736। अब सर्दी खांसी कफ को कर दीजिए बाय बाय।